आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे द जनरल इंट्रोडक्शन ऑफ द सॉलिड स्टेट चैप्टर 1 ऑफ क्लास 12 पार्ट 1. सो सॉलिड इज डिफाइंड एज अ फॉर्म ऑफ मैटर विच पोजेसेस द रिजिडिटी. इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये. इट पोजेसेस रिजिडिटी एंड हेंस पोजेसेस अ डेफिनेट शेप एंड अ डेफिनेट वॉल्यूम. तो ये सॉलिड दैट स्टेट ऑफ मैटर की एक इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है. अभी तक हम डेफिनेट वॉल्यूम एंड डेफिनेट शेप बोलते थे, बट ऑल दिस अगर बिकॉज ऑफ रिजिडिटी. सो वी कैन राइट इट एज अ डिफाइंड एज अ फॉर्म ऑफ मैटर विच पोजेस रिजिडिटी. नाउ द मेन पॉइंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन द सॉलिड लिक्विड एंड गैस स्टेट इज दैट लिक्विड एंड गैसेज कम्स अंडर द कैटेगरी ऑफ फ्लूइड्स बिकॉज बोथ ऑफ देम कैन फ्लो, हेंस दे पोजेस फ्लूडिटी, वेयर एज सॉलिड हैज द प्रॉपर्टी ऑफ रिजिडिटी. सो दिस इज द मेन पॉइंट ऑफ डिफरेंस बिटवीन द सॉलिड एंड लिक्विड गैस. So now the question arises, why do some substance exist as a solid? So the reason behind any substance to exist as a solid are the two major forces. These forces are intermolecular force and the thermal energy. Now how these forces control that any substance can exist as a solid? Now for example, consider this as a solid in which particles are closely packed. Now the intermolecular forces, these forces try to keep the constituent particles close together. ये force इनको bind करके रखती है so that particles can easily interact with each other, or we can say intermolecular force is just a binding force which bind the molecules together. Now next one is the thermal energy. This energy is due to temperature which tries to keep the particles away from each other. For example, if these particles are slightly moving, agar ye particles move kar rahe hain, movement means there is an oscillation. So because of this their temperature rises or they attain a thermal energy. So whenever intermolecular forces are greater than thermal energy, then substance act as a solid or substance exist as a solid. So if intermolecular forces is very much greater than thermal energy, then substance exists as a solid. Agar reverse happen, for example thermal energy is greater than intermolecular forces, then that substance exists as a gas. If these two forces are comparable, not very different from each other, then they exist as in liquid. So basically these two forces drive that substance will exist as a solid or liquid or a gas. Now the next topic is the general characteristics of solid. So first characteristics, that constituent particles are very closely packed since the intermolecular force of attraction is more and intermolecular distance are very small. अगर हम particles की बात करें, closely packed हैं because they are strongly bind together because of strong intermolecular force of attraction. Second point, constituent particles occupy a fixed position and can only oscillate about their mean position. अगर ये mean position है तो ये सिर्फ इसी के around ऑक्सीलेट कर पाते हैं, ठीक है. सो दे ऑक्युपाई अ फिक्स पोजिशन एंड कैन ओनली ऑक्सीलेट अबाउट देयर मीन पोजिशन. नाउ टिल नाउ द इन केस ऑफ सॉलिड द कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आर क्लोजली पैक्ड, हैव अ स्ट्रॉन्ग इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, दे हैव अ फिक्स पोजिशन एंड कैन ओनली ऑक्सीलेट अबाउट द मीन पोजिशन, ड्यू टू विच द थर्ड प्रॉपर्टी अराइजेस, दैट इज दे पोजेस रिजिडिटी, डेफिनेट शेप, डेफिनेट वॉल्यूम, high density and are incompressible. So these are the general characteristics of solid. Now the next topic is classification of solid. So two type of solids are known. These are crystalline and amorphous. We will discuss the properties of crystalline and amorphous side by side. दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट टॉपिक. क्वेश्चन या तो डिफरेंस पे पूछा जाता है या किसी एक पर्टिकुलर प्रॉपर्टी पे क्रिस्टलाइन या एमॉर्फस के बीच में डिफरेंस पूछा जाएगा. सो अ सॉलिड इज सेट टू बी क्रिस्टलाइन इफ इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स आर अरेंज्ड इन अ ज्योमेट्रिक पैटर्न इन थ्री डायमेंशन सो दैट देयर इज शॉर्ट रेंज एज वेल एज लॉन्ग रेंज ऑर्डर इज प्रेजेंट. मीनिंग
कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल इस तरह से अरेंज हो डेफिनेट ज्योमेट्रिक पैटर्न में इन थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर, सो दैट उसमें शॉर्ट रेंज एज वेल एज लॉन्ग रेंज ऑर्डर भी प्रेजेंट होता है. फॉर एग्जाम्पल इन केस ऑफ मेटल्स एंड नॉन मेटल्स, फॉर एग्जाम्पल एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल है जिसमें मैं आपको शो करूँगी वॉट यू मीन बाय द शॉर्ट रेंज एंड द लॉन्ग रेंज ऑर्डर. अगर हम एक सीक्वेंस देखें दिस लाइन टू दिस, ठीक है, तो ये सीक्वेंस आपको इस डायग्राम में आफ्टर रेगुलर इंटरवल रिपीट होता हुआ मिलेगा. फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे भी तो ये एक ऑर्डर हो गया, ये लॉन्ग रेंज हो गया. लॉन्ग रेंज मीनिंग लॉन्ग रेंज तक कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स सिमिलर अरेंजमेंट में प्रेजेंट है. ठीक है, सो वेन एवर अ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स हैविंग अ लॉन्ग रेंज. शॉर्ट रेंज का तो मतलब आप कोई भी एक सेक्शन लें, अगर हम ये वाला एक वाई शेप लेते हैं तो ये हर जगह पे प्रेजेंट है शॉर्ट रेंज में, और लॉन्ग रेंज में हमने ये लॉन्ग फॉर्म ले ली. सो दोज क्रिस्टलाइन और दोज सॉलिड्स इन विच लॉन्ग रेंज एज वेल एज शॉर्ट रेंज ऑर्डर इज प्रेजेंट देन इट इज सेट टू बी क्रिस्टलाइन इन नेचर. सो जितने भी मेटल्स एंड नॉन मेटल्स हैं दे आर ऑलवेज इन दैट फॉर्म. वेयर वन ऑफ द इम्पॉर्टेंट एग्जाम्पल ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड इज अ सोडियम क्लोराइड दैट इज NaCl और अ क्वार्ट्ज. सो द अमॉर्फस सॉलिड इन विच देर इज नो रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ इट्स कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एंड ओनली शॉर्ट रेंज ऑर्डर इज प्रेजेंट. क्रिस्टलाइन के केस में लॉन्ग रेंज भी होता था, बट इन केस ऑफ अमॉर्फस ओनली शॉर्ट रेंज ऑर्डर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल इज प्रेजेंट. दे आर नोन एज अमॉर्फस सॉलिड, फॉर एग्जाम्पल रबर एंड ग्लास. ना फॉर एग्जाम्पल क्रिस्टलाइन के केस में हमने एक हनीकॉम लाइक स्ट्रक्चर डिस्कस किया था. इन केस ऑफ अमॉर्फस स्ट्रक्चर इज देयर बट इट हैज़ ओनली दिस शॉर्ट रेंज. आप कोई भी एक शॉर्ट रेंज पर्टिकुलर होगा जो रिपीट कर रहा होगा, पर कोई भी लॉन्ग रेंज ऑर्डर प्रेजेंट नहीं होगा. ये शॉर्ट रेंज हो गया दिस काइंड ठीक है, बट लॉन्ग रेंज उसमें प्रेजेंट नहीं होगा. सो वी कैन से देयर इज नो रेगुलर अरेंजमेंट ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल्स एंड ओनली शॉर्ट रेंज ऑर्डर इज प्रेजेंट. नाउ इफ वी कंपेयर द मेल्टिंग पॉइंट, द क्रिस्टलाइन पोजेस द शार्प मेल्टिंग पॉइंट विच मीन्स दैट मेल्टिंग पॉइंट हैज़ अ फिक्स वैल्यू, कोई एक पर्टिकुलर वैल्यू होगी. फॉर एग्जाम्पल 125 डिग्री सेल्सियस या 125 डिग्री सेल्सियस पे कोई चीज़ मेल्ट कर रही है तो उसकी एक फिक्स वैल्यू होगी, कोई रेंज नहीं होगी. वेयर एज इन केस ऑफ अमॉर्फस इट मेल्ट ओवर अ रेंज ऑफ टेम्परेचर. रेंज ऑफ टेम्परेचर का मतलब हुआ 120 डिग्री, हम ये हाइपोथेटिकल वैल्यू ले रहे हैं, 120 डिग्री सेल्सियस से 135 डिग्री सेल्सियस की रेंज में वो मेल्ट कर रहा है. तो एक पॉइंट फिक्स नहीं हुआ, एक रेंज आ गई. वेयर एज इन केस ऑफ क्रिस्टलाइन इट इज फिक्स दैट एट 125 डिग्री इट विल मेल्ट. तो एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल लिया है विच कैन ईजिली एक्सप्लेन यू वॉट यू मीन बाय द शार्प और अ मेल्ट ओवर अ रेंज. नाउ नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज द क्लीवेज प्रॉपर्टी. इन केस ऑफ क्रिस्टलाइन सॉलिड इट इज जस्ट लाइक अ क्यूबिक लाइक स्ट्रक्चर फॉर एग्जाम्पल, और अगर हम इसको नाइफ से कट करते हैं, किस तरह से कट करते हैं, सो वी गेट अ क्लीन क्लीवेज, मीनिंग देर इज नो इरेगुलरिटी इन द शेप, वो कंप्लीट कट होगा. वेयर एज इन केस ऑफ अमॉर्फस सॉलिड व्हेन वी आर कटिंग इट देन देर इज एन इरेगुलर ब्रेकेज, वो क्लीन सरफेस ना होके इरेगुलर सरफेस आएगी विच मीन्स इट इज एन अमॉर्फस सॉलिड. नाउ नेक्स्ट प्रॉपर्टी इज अबाउट द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी अलॉन्ग डिफरेंट सेक्शन. फॉर एग्जाम्पल दिस वन इज एन क्रिस्टलाइन अरेंजमेंट वेयर इज लॉन्ग ऑर्डर एक जैसा रिपीट हो रहा है और शॉर्ट ऑर्डर एक जैसा बार बार रिपीट हो रहा है. तो इट कंटेन लॉन्ग रेंज एज वेल एज शॉर्ट रेंज ऑर्डर, हैंस इट इज क्रिस्टलाइन इन नेचर. वेयर एज इन दिस केस ओनली शॉर्ट ऑर्डर इज रिपीटेड, जैसे टू मॉलिक्यूल्स एक साथ है, हेयर टू आर देयर, पर ये बार बार सिर्फ शॉर्ट चीज रिपीट हो रही है, कोई भी लॉन्ग पैटर्न रिपीट नहीं हो रहा है. अगर यहाँ तीन एटम एक साथ हैं तो इस केस में चार एटम एक साथ हैं. ठीक है, सो दिस वन इज एन अमॉर्फस अरेंजमेंट. नाउ इफ वी मेजर द रिफ्रैक्टिव इंडेक्स अलॉन्ग वन एक्सिस, ठीक है, एक एक्सिस हम ये ले लेते हैं इन दिस केस, ठीक है, एंड नेक्स्ट एक्सिस सेकेंड एक्सिस हम अलॉन्ग दिस डायरेक्शन, तो दोनों ही एक्सिस के अराउंड एनवायरमेंट डिफरेंट है. फॉर एग्जाम्पल इन दिस केस दीज ब्लू एंड ब्लैक डॉट्स इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड अलॉन्ग टू साइड्स, यहाँ पे सभी ब्लू हैं, यहाँ सभी ब्लैक हैं. वेयर एज अलॉन्ग दिस एक्सिस मिक्सचर इज प्रेजेंट इन फ्रंट ऑफ ब्लू ब्लैक इज प्रेजेंट, ब्लू ब्लैक इज प्रेजेंट. सो वी कैन से रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ दिस एक्सिस इज डिफरेंट फ्रॉम दिस वन बिकॉज एनवायरमेंट इज डिफरेंट. सो दिस क्रिस्टलाइन सॉलिड इज एन आइसोट्रॉपिक इन नेचर,
which means that is refractive index, electrical conductivity is different in different direction. This is known as anisotropic. So crystalline solids are anisotropic in nature, whereas amorphous solid are isotropic in nature, which means that value of refractive index and electrical conductivity is same in different direction. अब वो same कैसे भी, now for example अगर हम यहाँ पे कोई भी एक criteria लेते हैं along this axis and along this axis, the environment is same. For example, two smaller and rest are bigger, again two smaller and rest are bigger, so we can say that refractive index and electrical conductivity is similar in different direction. Amorphous में arrangement इतनी irregularity होती है कि अगर small small order में हम different direction में भी refractive index लेंगे तो वो nearby same आएगा, because atoms or molecules are irregularly arranged. Now one of the important property of amorphous solid, they are also called as super cooled liquids, or we can say pseudo solid. Pseudo का मतलब false होता है, pseudo solid because they possess high viscosity. So one more question sometimes ask in exam, why amorphous solids are pseudo solid? Because they possess high viscosity. इसी topic से related question है, why glass considered as a super cooled liquid? Because it possesses very high viscosity, and glass is amorphous solid like liquid. It has tendency to flow, but flow very slowly. Okay, so it possesses fluidity also. Now how can we confirm that it possesses high viscosity and fluidity? By one of the example, that glass window of old building are found to be slightly thicker at the bottom than at the top, because glass flow down very slowly and makes the portion slightly thicker. Now for example, जितने भी old glass windows हैं, अब उनमें होता क्या है, heating और cooling होती है, heating during the day and cooling during the night. Now because of this, the particles which are we can say pseudo solid, but they have ability to flow, they slowly and slowly flow down, and with passage of time the bottom of window will become thicker and thicker, और जो अपर पोर्शन होगा वो थिनर हो जाएगा, एंड बिकॉज ऑफ दिस ऑल्सो इट अपीयर टू बी मिल्कीनेस अपियरेंस विल बी देयर, मिल्कीनेस अपियरेंस विल बी देयर, और वी कैन से द बेस बिकम थिकर एंड द टॉप बिकम थिनर, ऑल दिस बिकॉज इट हैज एबिलिटी टू फ्लो और इट पोजेस वेरी हाई विस्कोसिटी एंड फ्लूडिटी, फ्लो एट वेरी स्लो पेस. ये एक दिन में नहीं होता है, इट टेक नंबर ऑफ ईयर्स for this process to be occur. But इसी topic पे 3 से 4 question बनते हैं. पहला, why they are called super liquids, why they are called pseudo solid, why they are called super cooled liquid, that is why glass considered as super cooled liquids, और why window pane are thicker at the bottom and thinner at the top, और why these windows become milky with the passage of time. That is, why does window glass of the old building look milky? So answer होगा heating during the day and cooling during the night, which is called annealing, which takes place over number of years. तो ये process number of years तक जब repeat होती है तो bond उनके weak हो जाते हैं, and that glass starts to flow at very slow rate, due to which bottom become thicker and upper top become thinner part, and hence it looks milky in nature.